ये कस्टमर नया फ्रिज लाया हो और इसमें मैं दिखाता हूँ इसमें कैसा ये नया फ्रिज है और लाते ही ख़राब हो गया। अब देखिए इसमें फ़ैन तो चल नहीं रहा। अब पीछे की साइड से इसकी कर दो तो दिखाता हूँ, क्योंकि इन्होंने थोक रेट पर जो सामान देते हैं उससे लिया है। और देखिए इसमें पीछे की साइड टाइमर लगा रखा है और रिलेवर लोड लगाकर AC वोल्ट वाला वो लगा रखा है इसमें कंप्रेसर। और दोस्तों इसमें जो ये फ्रिज था ये इन्वर्टर मॉडल था और इसे सादा कर रखा है। पीछे की साइड को भी देख सकते हो कैपलरी निकाल रखी है। तो मैंने कहा भैया तुम्हारा फ्रिज तो नया है दिखने में, लेकिन चलने में तो पुराना ही रहेगा। तुम एक काम करो, इसे जहाँ से लाए वहीं दिया हो।